पीछे से वो अजान की आवाज आ रही, जरा उसे बंद कराइए, उसे ये दिक्कत हो रही है। अजान हो रहा है, बंद कराइए। अब इनका आवाज डाउन कीजिए भाई, मैं नहीं सुन सकता, ये मजा आया। बंद करो। राशिदा मैं रोकना चाहूंगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ, आपके पीछे से अजान की आवाज आ रही है, डिस्टर्ब हो रहा है लोगों को। आप अजान की आवाज बंद करवाइए वहां, यहाँ पे आप जहां जाइए। बार बार बोल रहा हूँ, यही मसला भाई, लाउड स्पीकर से करना मना है, बताइए जाकर के उनको ना। टीवी डिबेट में भी आप अपनी अजान की आवाज घुसेड़ रहे हैं।